सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ये लाइन बोलते हो कितना तरसा हो गया, मैं आपको खुद नहीं बोल सकता। मतलब कितना एक्साइटेड लग रहा है मुझे बोल के, बट क्या कर सकते हैं, कुछ और नहीं है, कुछ अनबॉक्स नहीं कर पा रहा हूँ और बहुत मुश्किल से ये अनबॉक्सिंग किया हूँ। डेफिनेटली मिसिंग माई क्रू। तो आप देखते हैं आपको कैसा लगता है ये वीडियो। लेट्स जस्ट डाइव इनटू इट, लेट्स गो।